क्या तुमने कभी नोटिस किया है कि कुछ लोग ज़्यादा इंटेलिजेंट लगते हैं, यहाँ तक कि जब वो बहुत कम बोलते हैं, और कुछ लोग पूरा सीन एक्सप्लेन करते रहते हैं, फिर भी कोई उन्हें सीरियसली नहीं लेता। देखो, प्रॉब्लम तुम्हारी नॉलेज नहीं है, प्रॉब्लम है तुम बोलते कैसे हो। हम बचपन से ही एक चीज सीखते आए हैं जो ऑनेस्टली बिल्कुल गलत है। स्मार्ट दिखना है, ज्यादा बोलो। कॉन्फिडेंट लगना है, फास्ट बोलो। रियलिटी तो कुछ अलग ही है। जितना ज्यादा तुम रस में बोलते हो, उतना ही तुम डेस्परेट लगते हो, और जितना कंट्रोल तुम साइलेंस पे दिखते हो, उतना ही तुम पावरफुल लगते हो। सिंपल सी बात है, पर कोई नहीं बताता। लास्ट वीक मैंने एक चीज़ ऑब्जर्व की। एक मीटिंग थी और दो लोग सेम आइडिया प्रेजेंट कर रहे थे। पहला बंदा बोलता है, सो बेसिकली मेरा आइडिया ये है कि वी कैन मे बी ट्राई, आई थिंक अगर हम इसे आसान बनाएं। लोग डिस्ट्रैक्टेड हो गए, फ़ोन चेक करने लगे, उसे कोई नहीं सुन रहा था। फिर दूसरा बंदा आया, उसने पहले रूम पे एक नज़र डाली, फिर बोला, आई थिंक वी आर ओवर कॉम्प्लिकेटिंग दिस, लेट्स सिंप्लीफाई। रूम साइलेंट हो गया, सब उसकी तरफ देख रहे थे। मतलब सेम आइडिया था, बस डिलीवरी अलग थी। यहीं पे गेम चेंज होता है। इसका नाम है 3 सेकेंड पॉज रूल। जब भी तुम कुछ इम्पोर्टेंट बोलने वाले हो या बोल चुके हो, रुक जाओ बस 3 सेकेंड, क्योंकि साइलेंस मीन्स कंट्रोल, कंट्रोल शोज कॉन्फिडेंस, कॉन्फिडेंस रिप्रेजेंट्स अथॉरिटी। लोग तुम्हारे वर्ड्स नहीं, डिलीवरी फील करते हैं। देखो डिफरेंस विदाउट पॉज। गाइज, आई थिंक हमें ये स्ट्रैटेजी ट्राई करना चाहिए बिकॉज इट माइट वर्क एंड साउंड्स रस्ट, साउंड्स अनश्योर, कोई नहीं सुनता। विद पॉज गाइज, आई थिंक वी आर सॉल्विंग द रॉन्ग प्रॉब्लम, लेट्स फिक्स द रूट। फर्क फील हुआ? सेम मैसेज, पर अब तुम लीडर लगते हो। चलो प्रैक्टिकली समझते हैं। इस रूल का 3 जगह यूज करो। पहला, पावर एंट्री पॉज। जब भी बोलने जाओ, इमीडिएटली शुरू मत करो, पहले देखो, पॉज लो, फिर बोलो। ये सिग्नल देता है कि जो मैं बोलने वाला हूँ वो मैटर करता है। दूसरा, इम्पैक्ट पॉज। कोई इंपॉर्टेंट लाइन बोलो, फिर रुक जाओ, उसे सिंक इन होने दो, उसे इंटरप्ट मत करो खुद ही अगली लाइन से। तीसरा, कन्वर्सेशन कंट्रोल। अगर कोई तुम्हें बात करते करते इंटरप्ट करे, तुरंत रिस्पॉन्ड मत करो, पॉज लो, उसे देखो, फिर रिप्लाई करो। तुम रिएक्टिव नहीं लगते, तुम कंट्रोल में लगते हो। ऑनेस्टली इसके पीछे साइंस भी है। ह्यूमन ब्रेन साइलेंस से अनकंफर्टेबल होता है, और जब साइलेंस आता है, अटेंशन ऑटोमेटिकली स्पाइक करता है। मतलब तुम कुछ नहीं कर रहे, फिर भी सब तुम्हें सुन रहे हैं। दैट्स पावर। अब वापस आते हैं शुरू की बात पे। Why do some people sound smarter even when they say less? Because वो अटेंशन के लिए लड़ते नहीं, वो उसे कंट्रोल करते हैं। तो नेक्स्ट टाइम जब तुम बोलने जाओ, ज़्यादा बोलने की कोशिश मत करना। बस ये याद रखना, स्मार्ट लोग इम्प्रेस नहीं करते, वो प्रेजेंस क्रिएट करते हैं।